आपण माने बहुत गुड़ खाई किंतु केबे कला गुड़ खाई कि वास्तव में कला गुड़ एक पारंपरिक भाव में तैयारी गुड़ अटे जहाँकि आखु रस कि खजुरी रसरू तैयारी होता है। ए अवधि मध्य एहाकु विशोधित करा जाय पारिबो नाही किंबा प्रक्रियाकरण करिहेबो नाही। तापरे एहाकु दीर्घ समय पर्यंत रखा जाए। यह जेते पुराना हुए यार रंग गाढ़ हो जाए। एथिरे पुष्टिकर मूल्य मध्य वृद्धि पाई थाए। जेपरिक लौह सामग्री परी पोटासियम एवं यार डायरेटिक गुण वृद्धि पाए। तापरे एहाकु खाइबा द्वारा किछि रोग ठारू दूरेई रखिबारे सहाय्य करे। गुड़ खाइबार लाभ सुकिला काश सुकिला काश हेउथिले कला गुड़ खाइबा द्वारा अनेक लाभ मिलता है। वास्तव में यह सर्वप्रथमे फुसफुस फुला को ह्रास करिथाए एवं तापरे कलारे हेउथिबा गदगद को मुक्ति देइथाए। यह व्यतीत यह एक प्रकार उष्मता सृष्टि करे जहा द्वारा बारंबार हेउथिबा सुकिला काशरू आपण आराम पाई परिबे। कला गुड़रे लुहा भरपूर थाए। कला गुड़े लुहा भरपूर हो रही है। जो माने रक्तहीनता रोगरे आक्रांत होउछंती सेमानक पई एही गुड़ बहुत उपकारी अटे। यह शरीर रे रक्त अभाव को दूर करिथाए एवं परे रक्तहीनतार लक्षण को ह्रास करिथाए। केश झड़िबा किंबा दुर्बलता भली रोग मध्य निवारण करे। तेणु महिला माने विशेष भाव में एही गुड़ को खाइबा उचित। कला गुड़ प्रतिरोधक शक्ति रे परिपूर्ण अटे एवं शरीर को ऋतुकालीन संक्रामक रोगरू रक्षा करिथाए। एही गुड़र विशेष कथा हेउछि एहा एंटी बैक्टेरियल हेबा सहित एहा एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण रे मध्य परिपूर्ण अटे। एहा आपणक फुसफुस फुलापण को अटकाई थाए एवं आपणक संक्रमण रु रक्षा करिथाए। परिवर्तित पागरे थंडा एवं काश हेबार आशंका कम रहता है। हाड़ पाई कला गुड़ उपकारी शरीर रे थिबा हाड़ सुस्थ रहिबा पाई आपण कला गुड़ खाई परिबे। कारण एथिरे उत्तम परिमाणर पोटासियम रही थाए जहा हाड़र घनता को बढ़ाई थाए एवं सेमानकु शक्तिशाली करिथाए जहाँकि आपणकु दीर्घ समय पर्यंत हाड़ संबंधी रोगरू रक्षा करिथाए। तेणु एही समस्त कारण पाई कला गुड़ खाइबा उचित। ब्यूरो रिपोर्ट ओएनए खबर।